देख सकते हो दोस्तों, अभी टाइम हो रहा है 7:24 और मैं अभी इटावा जंक्शन रेलवे स्टेशन पर। और पीछे ऑल सेक्शंस भाई एकदम क्लियर हो चुके, मैं आपको दिखा दूं। और भाई इधर सामने से आ रही है 12,878 रांची गरीब रथ एक्सप्रेस। भाई साहब फुल ऑनकिंग के साथ फ्लैट 120 की स्पीड पर रांची गरीब रथ एक्सप्रेस। रांची गरीब रथ एक्सप्रेस भाई फुल ऑनकिंग के साथ। भाई साहब फ्लैट 120 की स्पीड पे रांची गरीब रथ एक्सप्रेस 12,878 फ्लैट 120 भाई रांची गरीब रथ एक्सप्रेस। भाई साहब क्या स्पीड थी।